X50 और XC125 ओनर्स एंड बहुत लोग फेस करते हैं यहाँ पे चेन का साउंड होता है, एंड इसका एक सॉल्यूशन है, वो है ये वाला पार्ट जो कि लगभग 75 एंड कई सिटी में 90 रुपीज़ का मिलता है, एंड MRP इसकी 75 रुपीज़ है। अगर आप ये यहाँ पे लगा दो तो चेन का साउंड आना बंद हो जाएगा एंड आपकी राइड हो जाएगी बिल्कुल स्मूथ। एंड कुछ में न्यू गाड़ी में ये प्री फिटेड आता है पर किसी में नहीं है, एंड बहुत लोगों को इसका सॉल्यूशन चाहिए था, तो आप ये फिट कर दीजिए, देन योर प्रॉब्लम विल सॉल्व।